और आज अपन मौजूद छा नौताड़ा मालियान में। तो आपके तय बता दूं, नौताड़ा मालियान में तकदीरपुरा मोहल्ला में आमने खुलकाई माता जी को मंदिर स्थित है। और यहाँ माता जी की यहाँ काशी है। अगर कोई भी यात्री अगर यहाँ आओ छे, यहाँ अगर वहाँ कोई कभी खांसी हो रही हो, खांसी होने के बाद अगर यहाँ एक बार डोक दे लीजिए हो तो वहाँ कहे खांसी ठीक हो जाओ जो। और वो आपके तय बताऊं मंदिर बताऊं जो खुलकाई माता जी को, जो कहे हमने खुलकाई माता जी को मंदिर है। और जो हमने यहाँ का जो पुजारी थे वो थे विकास योगी। काफी टाइम से पूजा करे थे, कम से कम वहां ना आज यहाँ 20 साल के समथिंग की पूजा करते हो। माता जी को मंदिर भी बहुत प्राचीन है। यहाँ का लोग खबर करे पहले का कि कोई भी व्यक्ति या यात्री यहाँ होता ना, यहाँ कहते एक बार डोक दे बस वह काशी ठीक हो जाओ जो। और यहाँ यात्री जो हो जो हमने काहे की भी ज्यादा ये तो पूजा हो जाते हो, अगरबत्ती नारे तो लाओ जो, प्रसाद में सीधो भी ले आओ जो। और बता दियो यहाँ पर जो ना आमने महादेव जी को मंदिर भी है और आमने बीरो जी को मंदिर भी स्थित है। तो बताओ तो आप बीरो जी को मंदिर भी बताओ तो आप बताएं एक बार फिर यहाँ बीरो जी को मंदिर बता दियो। यो आमने बीरो जी को मंदिर स्थित है। अरे आमने जो तकदीरपुरा मोहल्ला में खुलकाई माता जी को मंदिर।